नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम नाड़ी वैद्य सौरभ और मेरे दो पेशेंट हैं जिनकी बीमारी हमने ठीक की है यहाँ पे पतंजलि स्टोर पे। आपका नाम बताइए। मोहित सर। आपका नाम बताइए। हाँ मोहित जी, आपको क्या तकलीफ़ थी? सर मुझे गैस का प्रॉब्लम था, सर्दी खांसी का प्रॉब्लम था। तो मैंने सर्दी खांसी के लिए आपको दवाई दी थी। कितना आराम हो गया सर आपको? बहुत आराम है, काफ़ी। अगर 100 में से कितना परसेंट आपको मैं बोलूँ आराम हो गया रहता? 80% है सर। और कितने दिन आपने दवाइयों का सेवन किया? एक हफ्ता हुआ सर, मंडे को आया। एक हफ्ता हुआ। एक हफ्ते में आपको सर्दी में कितने परसेंट आराम हो गया? 80% है सर। 80% आराम। आवाज़ पहले जब आया था तो आवाज़ नहीं निकल रही थी, एकदम नक जाम था, बहुत सांस लेने में दिक्कत हो रही थी सर्दी की वजह से। अब आराम हो गया। अब बहुत आराम है। कुछ प्रिस्क्रिप्शन लिखा था आपने मुझे, आज अपना प्रिस्क्रिप्शन पैड दिखा दीजिए। कागज़ आपको लिख के दिया था मैंने कागज़ पे, उसमें कुछ दवाइयाँ लिखा हुआ था। दवाइयों का नाम बता दीजिए आपको। ये अम्मा हो जाए। क्या है कि आपके द्वारा हमारे पेशेंट को भी मालूम पड़ जाएगी क्या दवाइयाँ आपने सेवन किया जिससे आपको आराम मिला। अच्छा मेरे पास दवाइयों के नाम बता दीजिए, क्या क्या दवाइयाँ मैंने आपको दी थी। अभी पढ़ने को नहीं आ रहा था। कोई बात नहीं है, आपको मैंने दिखा दीजिए, मैं कैमरा को जूम कर लेता हूँ। आरोग्यवर्धिनी, लक्ष्मी विलास रस, लवंग आदि वटी, सिद्धोपलादी, त्रिकटु, प्रवाल पिष्टि, प्रवाल पंचामृत, अभ्रक, सौंठ, त्रिकटु और पिंपली चूर्ण। ठीक है, इससे आपको आराम होगा। कुसुम जी, आपके बालों का समस्या थी, आपके बाल बहुत झड़ते थे। बहुत 6-7 महीने से बहुत अधिक गिरते थे। मतलब जब बालों पे हाथ लगाते तो पूरे हाथों कभी पे नहीं करता था, खाने में और सब जगह बाल ही बाल रहता था। पूरे बाल ही बाल। दिन में 3 बार 4 बार कंघी बनाते थे तो कंघी भर जाता था बाल से। अच्छा, तो आपको भी मैंने कुछ दवाइयाँ दी बालों के लिए, उससे आपको कितना आराम हो गया? 100 में से कितना परसेंट आपको बालों में आराम हो गया? 90, डॉक्टर साहब 90-95%। 90-95% आपको आराम हो गया। मतलब अब आपके बाल नहीं गिरते हैं? नहीं गिरते, बाल झाड़े तो भी नहीं गिरते? कुछ भी नहीं। अच्छा, आपको भी कुछ दवाइयाँ मैंने दी थी, क्या नाम बताइए दवाइयों का, ताकि लोगों को समझ में आ सके क्या क्या दवाइयाँ दी थी। दिखा दीजिए। आंवला रसायन, सप्तमृत लो, लौ भस्म, मोती पृष्टि, मुक्ता सुक्ति, गिलोय सत, ब्रह्मी चूर्ण, सौठ चूर्ण, इन सबको मिला के आपने लिया। पुनर्नवा मंडूर और लक्षादि गुड़। कितने दिनों से आप ये सेवन कर रहे हैं इसका? हफ्ता दिन हफ्ते दिन से। और हफ्ते दिन में आपको आराम हो गया। बहुत। अच्छा, ये जो दवाइयों का आपने सेवन किया, ये कॉस्टली था क्या? बीमारी के सामने कोई कॉस्टली नहीं सर, कुछ बीमारी costly ठीक होना चाहिए। अच्छा, चलिए। तो कैसा लगा सर आपको यहाँ पे आके? बहुत अच्छा सर, बहुत फ़ायदा हुआ यहाँ। धन्यवाद जी आपका आने के लिए, और आपकी बीमारियों को और भी हम अच्छे से जान सकें और आप अपनी बीमारियों को और अच्छे से ठीक कर सकें, यही कामना करते हैं। धन्यवाद।